الحمد لله الذي فضل سيدنا مولانا محمد على العالمين جميعا وقامه يوم القيامة للمذنبين المتلبسين الخطائين الحادثين جميعا وصلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى كل من هو مهوب وراضي لديه صلاة تبقى وتدوم في دوام الملك الحي القيوم واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم انتہائی و محبت کے ساتھ اپنے آقا ساری کائنات کے داتا حضور رحمت عالم فخر آدم و بنی آدم امام الانبیاء حبیب کبریا مالک ارض و سما و عطائے خدا مالک جنت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ حیدت پیش کر پڑھنا اللہ صلی اللہ علیہ سیدنا شفیع اللہ نبینا کریمنا مولانا محمد بارک وسلم السلام علیک یا رسول اللہ السلام علیک یا حبیب اللہ حضرات گرامی آپ کے عظیم شان گرو فرو اجلاس بنام جشن سرکار خالد بن نواز اپنے تمام تر کامیابیوں کے ساتھ کرم فرما حضرت علامہ مولانا عبدالمبین صاحب چندرا قاضی کی صدارت اور محب گرامی وقار حضرت مولانا غلام غوث صاحب تنویری صاحب کی نظامت میں اور علماء اہل سنت کی نگرانی میں اپنی منزل کی طرف بڑی کامیابیوں کے ساتھ رواں دوا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا تعالیٰ اس عظیم الشان اجلاس کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے اور جن جن لوگوں نے اس کے سجانے پسانے رچانے میں نظام دل میں قدم میں سننے کسی بھی اعتبار سے حصہ لیا مولا تبارک و تعالیٰ سبوں کو پہچانے سرکار خالہ جل نواز سے مالا مال فرمائے اور دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرمائے میں اپنے تمام احباب سے اور خاص کر عزت ماما اور بہنوں سے گزارش کرنے کی کوشش کروں گا کہ آپ کو پتا ہونا چاہیے اللہ اس کے رسول کے ذکر کی محفل ہے جہاں پہ صرف انسان ہی حاضر نہیں ہوتے بلکہ اللہ کے مقدس فرشتوں کی بھی درگاہ ہوتی ہے محبوبان بارگاہ بھی تشریف فرما ہوتے ہیں اور ہم اور آپ حضرات کا الحمدللہ یہ ایمان اور عقیدہ ہے کہ اگر ارادے اچھے رہے نیت اچھی رہی اور خلوص بہتر رہا تو اس طرح کی محفل میں نبیوں کے نبی آقاؤں کی آقا رسولوں کے رسول کرم فرما کے تشریف لے آتے ہیں اس لیے ایسا نہ ہو اس طرح کی محفل میں جب اللہ والوں کی جلوہ گری ہو میرے سرکار کی تشریف آوری ہو تو آپ حضرات اس طرح کی محفل میں چیمی گویا کرتے رہو ہنسی اور اپنے مذاق سے کام چلاتے رہو یاد رکھو اس طرح کرنے سے آپ کا نام با ادبوں میں نہیں لکھا جائے گا بلکہ بے ادبوں میں لکھا جائے گا اور علماء بیان فرماتے ہیں با ادب بنسی بے ادب بے نصیب یعنی جو ادب والا ہوا کرتا ہے وہی نصیب والا ہوا کرتا ہے اور جو بے ادب ہوا کرتا ہے جو بے نصیب ہوا کرتا ہے اس لیے آپ حضرات کے سامنے فیصلہ اپنی کتاب کی طرح ہے اگر آپ چاہتے ہو کہ ہمارا مقدر اچھا ہو ہماری قسمت اچھی ہو اور ہماری دنیا اور آخرت دونوں بن جائے تو ہمیں ادب کے دائرے میں رہ کر کے اس محفل پاک کو سننے میں اور اس محفل پاک کو سماعت کرنے میں
हिस्सा लेना पड़ेगा, तब सही मामलों में कामयाबी कामरानी मिलेगी। और अगर कहीं बेअदबी से पेश आए तो याद रखो दुनिया भी तबाह हो जाएगी और आखिरत भी तबाह हो जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला तमाम लोगों को सही समझ अता फरमाए, मदमाए रबानी की बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। पढ़िए दुरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मौलाना मुहम्मद फारिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्योंकि आप जात को बखूबी मालूम है कि महफिले पाक सरकार खारिज-ए-मेवात के नाम से और उनकी बारगाह में मुहब्बतों का तोहफा पेश करने के लिए सजाई बसाई जाएंगे, इसलिए मैं सरकार खारिज-ए-मेवात की बारगाह में मोहब्बतों का तोहफा पेश करते हुए अपने गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाऊंगा। जरा आप जरा गौर से सुनने की कोशिश करेंगे। न दारा मजे में है न सिकंदर मजे में है, जरा गौर से सुनेंगे। न दारा मजे में है न सिकंदर मजे में है, हक यह है कि मुस्तफा का कलंदर मजे में है। हाँ यह है कि मुस्तफा का कलंदर मजे में है। आप उधर जाते होंगे दुनिया में बड़े बड़े लोग आते हैं, साहिब शरबत साहिब ताज आते हैं चले जाते हैं, जब तक उनकी जिंदगी बरकरार रहती है सांस उनका चलता रहता है, आगे पीछे लोग के लगे रहते हैं, लेकिन जैसे जिंदगी का मामला खत्म सब कुछ खत्म, लेकिन अल्लाह वालों का मामला ये होता है, बुरा माने मुस्तफा का मामला ये होता है, नबी के सच्चे दीवानों का मामला ये होता है कि अगर जमीन के ऊपर है तब भी मजे में है और जमीन के नीचे है तब भी मजे में है। इसलिए हम और आप हजरात को ये चाहिए कि जो मजे में है उनकी याद हम सही तरीके से मनाए। न दारा मजे में है न सिकंदर मजे में है, हक ये है कि मुस्तफा का कलंदर मजे में है। और तैबा से दूर रहेंगे मैसर कहाँ सकूं, जो नबी का दीवाना और आशिक होता उसके दिल की यही तरफ होती है। तैबा से दूर रहेंगे मैसर कहाँ सकूं, तैबा से दूर रहेंगे मैसर कहाँ सकूं, कौन जो नबी में रह के कबूतर मजे में है। मैं नबी में रह के कबूतर मजे में है और देखे जो कोई बरकते जिक्र रसूल पाक, देखे जो कोई बरकते जिक्र रसूल पाक। याद रखो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र की बरकत का आलम यह है कि आज तो सामईन को कुर्सियां दी जाने लगी और उसका इंतजाम तमाम होने लगा, वरना आज से 5-6 साल पहले और अभी भी बहुत सारी जगहों पर लोग जमीन पे बैठते थे और जो उलमाए रब्बानी होते थे, नात पढ़ने वाले होते थे, नबी के अज़मत बयान करने वाले होते थे, वो कल भी मिंबर पे बुलंद हुआ करते थे, आला आलिम परमा हुआ करते थे और आज भी मिंबर पर बुलंद होते हैं और काफी इज्जत और एहतराम के साथ वो तशरीफ फरमा होते हैं। ये बरकत है और ये एजाज जो उनको हासिल हो रहा है नबी पाक का जिक्र करने का सदका है। नबी पाक की याद और नबी पाक का तज़किरा करने का नतीजा है। हम और आप हज़रात अगर सही मानों में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करेंगे तो हम यहाँ भी बुलंद रहेंगे और वहाँ भी बुलंद रहेंगे। देखें तो कोई बरकतें जिक्र रसूल पाक, देखें तो कोई बरकतें जिक्र रसूल पाक, मुझसे पूछें में भी कंकर मजे में है, मुझसे पूछें में भी कंकर मजे में है और कब्जे में है फुरात सुकून ही नहीं नसीब, कब्जे में है फुरात सुकून ही नहीं नसीब, कब्जे में है फुरात सुकून ही नहीं नसीब, प्यासा रह के भी अली असगर मजे में है, प्यासा रह के भी अली असगर मजे में है। खुदा की कसम करबला वाले कल भी मजे में थे, आज भी मजे में है और इंशाअल्लाह तबारक व तआला रहती दुनिया तक मजे में रहेंगे, उनके नाम लेवा भी उनके सदके में मजे में रहेंगे, कामयाब और कामरा रहेंगे। पढ़िए दुरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना
औलाद बनाने के लिए इकट्ठा है, उनकी बारगाह में मोहब्बतों का तोहफा पेश करने के लिए हाजिर है, उनकी बारगाह में अकीदतों की सौगात पेश करने के लिए हाजिर है। आज आप देखते होंगे कि कल क्या बल्कि कई दिनों से सरकार ख्वाजा गिरने बाद रजी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में लोग अपने अपने तौर से मोहब्बतों का तोहफा पेश करते हैं। कोई कुरान खानी करके मोहब्बतों का तोहफा पेश करता है, कोई फातिहा दिला करके मोहब्बतों का तोहफा पेश करता है, कोई जश्न ख्वाजा गिरने बाद मुनक्किद करके सरकार ख्वाजा गिरने बाद की बारगाह में मोहब्बतों का तोहफा पेश करता है। आपको मालूम होना चाहिए सरकार ख्वाजा गिरने बाद रजी अल्लाह तआला अन्हु हिंदुस्तान के जमीन पर तशरीफ लाए तो आप इस हिंदुस्तान के नहीं थे, आप इस सरजमीन हिंद के नहीं थे, बल्कि आप कहीं और के थे। मेरे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सरकार ख्वाजा गरीब नवाज को हिंदुस्तान की बादशाहत अदा फरमा करके यहाँ भेजा, ये हुक्म फरमा करके जाकर के मेरे दीन का काम करो, अल्लाह के दीन का काम करो। इस नियत और इस मकसद के पेश नजर सरकार ख्वाजा गरीब नवाज आए हिंदुस्तान में। आप जानते होंगे आप बाहर से आए, हिंदुस्तान के नहीं थे। इसी तरीके से हिंदुस्तान के अंदर बाहर से आने वालों की एक लंबी फहरिस्त और एक लंबी तादाद है। बहुत सारे लोग इस हिंदुस्तान में आए, आने के इरादे भी अलग अलग, आने के मकासद भी अलग अलग। एक नामा हजरात और सुन लें कि हम राव के आका सरकार ख्वाजा गरीब नवाज तो हिंदुस्तान में आए, लेकिन बाबर भी हिंदुस्तान में आया था। और जब बाबर आया था तो मामूली तरीके से नहीं आया था, बल्कि आमोबान शान के साथ आया था, फौज फकर लेकर के आया था, लश्कर और सिपाह लेकर के आया था, तीरों तलवार लेकर के आया था, बड़ी आमोबान शान के साथ आया था। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, बाबर भी बाहर से हिंदुस्तान के तरफ जमीन पे आता है, जमाने पर हुकूमत भी करता है, लेकिन आप हजरात ईमानदारी से बताइएगा, सच्चाई के साथ बताइएगा कि आप में से किसी ने भी कभी भी मुस्तकिल तौर से बाबर के नाम से फातिहा दिलाया है, या बाबर के नाम से कुरान खानी की है, या बाबर के नाम से मस्जिद पाक का इंतकाम किया है, या बाबर के नाम से 10-20 तलबा को खाना खिलाया है, या बाबर बादशाह के नाम से 10-20 तलबा को इकट्ठा करके किसी को अस्कार की महफिल मुनक्किद की है, तो गांव का हर आदमी कहेगा कि मुफ्ती साहब जहां तक मां मिला है बाबर की हम नजरियात करेगा। तो हमने आज तक मुस्तकिल तौर से ना तो बाबर के नाम से नजर नियाज किया, ना तो बाबर के नाम से मुस्तकिल तौर से फातिहा खानी की महफिल मुनक्किद की, ना तो बाबर के नाम से मुस्तकिल तौर से किसी प्रोग्राम का इंतजाम किया, ना तो बाबर के नाम से मुस्तकिल तौर से कुछ लोगों को इकट्ठा करके उसका जिक्र किया। लेकिन दूसरी तरफ जब बात आती है ख्वाजा की, जब बात आती है आए रसूल की, जब बात आती है हमें आपके आका दीन फैल जाए, और जो दीन फैलाने के लिए
दीन का काम करने के लिए आता है तो वो हमेशा मुनाफे ही रहता है, हमेशा उसकी यादें मनाई जाती हैं, हमेशा उसकी बारगाह में मोहब्बतों के तहत पेश किए जाते हैं। इसलिए हम और आप हजरात की इबादत मंदी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हम और आप हजरात के हाथों में ऐसे अल्लाह वालों का दामन अदा किया कि जिसको अगर हम और आप हजरात पकड़ लें तो हमारी दुनिया भी बन जाएगी और इंशाअल्लाह तबारक व तआला आखिरत भी बन जाएगी। मैं आपको बताना चाहता हूँ जिनकी बारगाह में हम और आप हजरात मोहब्बतों की सौदा पेश करने के लिए हाजिर है, आज ये मत समझना कि उनकी बारगाह में उनके आस्थाने पर सिर्फ जरीफ और मुहताज किस्म ही के लोग पहुंचते हैं, समाज और मुआशरे के मामूली लोग ही पहुंचते हैं। ऐसा नहीं है, बल्कि जिस तरह से एक गरीब एक मुहताज एक तंगदस्त सरकार खाजा करीम नवाज की बारगाह में अपने आप को भिखारी बना के पेश करता है, ऐसे ही जमाने के बादशाहों ने जमाने के शहंशाहों ने अपने आप को सरकार खाजा करीम नवाज की बारगाह में बादशाह बना के पेश ना किया बल्कि भिखारी बना के पेश किया, अपने आप को मुहताज बना करके पेश किया, अपने आप को साहिब बना करके पेश किया। आप हजरात ने सुना होगा एक नाम आता है सुल्तान औरंगजेब आलमगीर का, बड़े पाए के बादशाह और सिर्फ बादशाह ही नहीं बल्कि मुगल के मुजद्दिद भी थे, और उसके साथ साथ आपके दिल में इस कदर दीन का दर्द था कि आपने 500 उलमा को वजीफा देकर के 500 उलमा को तनख्वाह देकर के एक अजीम शान फतवे की किताब तरतीब दिलवाई जिसको जमाना फतावाए आलमगीरी और फतावाए हिंदिया के नाम से याद करता है, और वो फतावा की किताब सिर्फ हिंदुस्तान ही में नहीं पढ़ी जाती बल्कि पूरी दुनिया में जहां जहां फतवा दिया जाता है फतवे का काम किया जाता है वहां वहां पूरी दुनिया में वो हर दारुल इफ्ता के लाइब्रेरी में मौजूद हुआ करती हो किताब। ये अजीम शान काम किया हजरत सुल्तान औरंगजेब आलमगीर ने, यही सुल्तान औरंगजेब आलमगीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब पहुंचते हजरत सरकार ख्वाजा करीम नवाज के आने पर सरकार करीम नवाज के रोजे पाक पर तो हाल ये होता कि अपने आप को भिखारी की शक्ल में और मुहताजों की शक्ल में पेश कर ले, और बसा औकात ऐसा होता कि सरकार ख्वाजा करीम नवाज के आस्थाने पर लंगर शरीफ को लेने के लिए तबर्रुकात को हासिल करने के लिए जो लाइन लगी रहती है, जो सफ लगी रहती है, जो जमात लगी रहती है, जिसमें सरकार ख्वाजा करीम नवाज के गुलाम और मेहमान बड़ी मोहब्बतों से लंगर शरीफ और तबर्रुकात हासिल करके उसको उसकी ने उसकी बरकतों से मालामाल होते हैं, हजरत सुल्तान औरंगजेब बसा औकात ऐसा होगा कि वो तबर्रुकात लेने के लिए उन फकीरों की जमात में खड़े हो जाते, उन जाहिरों के सब में खड़े हो जाते। अब कोई कहता आपका धन्यवाद कहता कि सुल्तान औरंगजेब आप तो हिंदुस्तान के बादशाह हैं, ये अच्छा नहीं मालूम होता, ये बेहतर नहीं मालूम होता कि आप फकीरों के साथ में मुहताजों के साथ में आप लाइन लगा करके खड़े रहें, इसलिए अगर आपको तबर्रुकात की जरूरत है तो मैं जाकर के खुद लाकर के आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ। जब कहने वाला इतनी सी बात कहता तो हजरत सुल्तान औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाह तआला अलैह जो हिंदुस्तान के अजीम बादशाह थे आप फरमाते कि मेरा चाहने वाला ऐ मुझसे मोहब्बत करने वाला तू ये कहता है कि इन फकीरों की जमात में खड़े ना हो, इन मोहताजों की जमात में खड़े ना हो, लंगर आपके हवाले कर दिया जाए, ये बात सही है, लेकिन ऐ मेरा चाहने वाला सुन ले तो सरकार खाजा गरीब नवाज के आस्थाने पर तू इन मोहताजों की जमात देख रहा है, ये फकीरों की जमात देख रहा है, बज़ाहिर तो ये मोहताज है लेकिन हकीकत में सरकार खाजा गरीब नवाज की बारगाह में मकबूल है, और मैं इनकी जमात में और इनके सब में इसलिए खड़ा हो जाता हूँ ताकि कल कयामत के दिन जब अल्लाह तबारक व तआला सरकार खाजा गरीब नवाज के सदके में इन मोहताजों को कबूल फरमा ले तो इनके सदके में मुझे भी कबूल फरमा ले जिससे मेरा भी बेड़ा पार हो जाए। नारे नबी, नारे रसूल, जिक्र खाजा गरीब नवाज, मसले आला हजरत। अब आप हजरात सोचेंगे ये सरकार खाजा गरीब नवाज रजी अल्लाह तआला अन्हु का आस्थाना, उनके यहाँ बड़े बड़े बादशाह अपने आप को भिखारी बना के पेश करते, अपने आप को मुहताज बना करके पेश करते, सरकार खाजा गरीब नवाज का करम होता उनकी दुनिया भी बन जाती आखिरत भी बन जाती। मुझे याद आ रहा है सुल्तान औरंगजेब आलमगीर ही एक मर्तबा गए रोजे खाजा गरीब नवाज का दीदार करने के लिए और फातिहा खानी करने के लिए, जब आप पहुंचते अंदर तो देखते हैं कि एक साइन है
जो खड़ा हुआ है और या खाजा या खाजा करके पुकार रहा है, या करीम नवाज या करीम नवाज कह करके पुकार रहा है। हजरत सुल्तान औरंगजेब उसके करीब रुक गए और उठ करके सवाल करते हैं, पूछते बंदे एक बात बता, तू यहाँ से यहाँ पे क्यों हाजिर है और क्यों या खाजा पुकार रहा है, क्यों या करीम नवाज कह करके सवाल बुलंद कर रहा है। उस जमाने के मुगल, उस जमाने के साहिल ने अर्ज किया था, ये बंदे मैं इसलिए यहाँ पर आया हूँ कि मेरी आंखों में नूर नहीं है, मेरी आंखों में बीनाई नहीं है, मेरी आंखों में रोशनी नहीं है, मैं रोशनी लेने के लिए सरकार ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में भीख मांगने आया हूँ, नूर लेने के लिए आया हूँ। सुल्तान औरंगजेब आलमगीर ने चूंकि उसको पहले कई मरतबा देख लिया था उस भिखारी को, इसलिए आपको तशवीश हुई। आप सवाल करते हैं कि ए बंदे एक बात बता, तू आंख लेने के लिए आया है ठीक है, भीख मांगने के लिए आया है ठीक है, अपनी आंखों का नूर लेने की अपनी आंखों का नूर लेने के लिए हाजिर है ठीक है, लेकिन एक बात बता कि यहाँ पर तुझे आंख का नूर मांगते हुए कितना जमाना गुजर गया। वो बंदा कहता है कि ए बंदे, क्योंकि वो पहचानता नहीं था कि सुल्तान औरंगजेब आलमगीर है, इसलिए कहने लगा कि अल्लाह के बंदे, मुझे यहाँ पर भीख मांगते मांगते और आंख तलब करते करते महीना दो महीना का जमाना नहीं गुजरा, 10-20 महीने का ऐसा नहीं गुजरा, मुकम्मल 3 साल का जमाना गुजर चुका है और मैं यहाँ पर भीख मांग रहा हूँ, सरकारे आकादा ग्रीनवास के आस्थाने पर हाजिरी दे रहा हूँ। इतना सुनना था हजरत सुल्तान औरंगजेब आलमगीर जलाल में आते हैं और आप फरमाते हैं कि हे बंदे, ये सरकारे ख्वाजा गरीब नवाज का आस्थाना है, यहाँ पर तू 3 साल से पड़ा हुआ है और अभी तेरी मुराद पूरी नहीं हुई, अभी तक तेरे दिल की आरजू पूरी नहीं हुई, अभी तक तेरे दिल की तमन्ना पूरी ना हुई। फौरन आप समझ गए कि सरकारे ख्वाजा गरीब नवाज के देने में तो कुछ कमी नहीं है, सरकारे ख्वाजा गरीब नवाज के अदा में कुछ कमी नहीं है, पर इसके मांगने में कमी है, इसके मांगने में कुछ खोट है। इसलिए सुल्तान औरंगजेब आलमगीर कहते हैं कि जमाने का साहिल सुन ले, ऐ मोहताज शख्स सुन ले, अगर तू मुझे पहचानता है तो ठीक है और अगर नहीं पहचानता तो सुन ले, मेरा नाम औरंगजेब आलमगीर है, मैं हिंदुस्तान का बादशाह हूँ, मैं सरकारे ख्वाजा गरीब नवाज के आस्थाने पर रोजे पाक के अंदर जाता हूँ फातिहा पढ़ने के लिए और मोहब्बतों की सौगात पेश करने के लिए, मैं वहां से वापस ना आऊं इससे पहले पहले तेरी आंखों में नूर होना चाहिए, तेरी आंखों में बीनाई आ जानी चाहिए, तेरी आंखों में रोशनी आ जानी चाहिए, वरना आए ना बिना शख्स सुन ले, अभी तक तो तेरी आंखें ही गई है, हाल ये होगा कि मेरी तलवार होगी और तेरी कत्ल। 3 साल से यहां मांग रहा है, तेरी मन्नत पूरी नहीं हुई, तेरी मुराद पूरी नहीं हुई, इसलिए सुन ले, अब अगर तेरी आंखों में नूर नहीं आया अभी 10-20 मिनट के अंदर, तो सुन ले, तेरी गर्दन पर मेरी चमकती हुई तलवार नजर आएगी और तुझे कत्ल कर दिया जाएगा। सुल्तान औरंगजेब आलमगीर अंदर तशरीफ ले गए, फातिहा खानी में मस्त हो गए, आप ज़ियारत और दीदार में मोह हो गए, लेकिन अब हाल यह है कि वो जमाने का साहिल, जमाने का नबीना अभी तक तो ऐसे ही मांग रहा था, या ख्वाजा कहके पुकार रहा था, या गरीब नवाज कहके पुकार रहा था, लेकिन जब सुल्तान औरंगजेब आलमगीर की धमकी को सुनता है तो अब दिल से और अकीदत की नजरों से आंखों से आंसुओं के कतरों को बहा करके सरकारे गरीब नवाज की बारगाह में अर्ज करता है कि ऐ गरीब नवाज, ऐ परेशान हाल लोगों पर करम फरमाने वाले, ऐ तमाम लोगों की हाजतें पूरी करने वाले, ऐ ख्वाजा गरीब नवाज, अभी तक तो आंखों का मसला था, अभी तक तो आंखों के नूर का मसला था, लेकिन ऐ ख्वाजा गरीब नवाज, अगर अब आपने करम ना किया तो हमारी जान भी चली जाएगी, हमारी गर्दन भी कट जाएगी, क्योंकि किसी और का फरमान नहीं है बल्कि हिंदुस्तान के बादशाह का हुक्म है, इसलिए मेरी गर्दन भी कट जाएगी, अब करम फरमा दो ख्वाजा, अब करम फरमा दो गरीब नवाज। वो जमाने करना भी ना जब सच्चे दिल से अपनी आंखों से आंसू के कतरों को बहा करके और दिल से सरकार ख्वाजा गरीब नवाज को पुकारता है और मोहब्बतों की सौगात पेश करता है, तो हाल ये होता है कि अभी चंद ही मिनट गुजरे थे, चंद ही लम्हे गुजरे थे कि उस जमाने का नबीना शख्स, जमाने का अंधा शख्स, उसकी आंखों में नूर आ जाता है, उसकी आंखें देखने लगती है, उसकी आंखों में रोशनी आ जाती है, मुसलमानों मुझे कह लेने दिया जाए, उस जमाने का
अल्लाह वालों का मामला है और सरकार का फैजान है कि उनकी बारगाह में कोई भी अगर मोहब्बत से और अकीदत से सौगात पेश करे तो उसकी दुनिया भी बन जाती है और आखिरत भी बन जाती है। लेकिन हमारे और आपके भाइयों और हमारे और आपके समाज और माशरे के लोगों का हाल यह है कि कई साल दो साल में जब किसी आस्थाने पे जाते हैं तो वहाँ फातिहा पढ़ने में दिल कम लगता है और अल्लाह उसके रसूल का जिक्र करने में दिल कम लगता है, नजरुनियात का अहतमाम करने में दिल कम लगता है। खुद भी जाएंगे और अपने साथ खवातीन को भी लेकर के जाएंगे, औरतों को भी लेकर के जाएंगे, अपनी बहू बेटियों को भी लेकर के जाएंगे। अब जब आस्थानों पे पहुंचेंगे सरकारे गरीनवाज के आस्थाने पर, सरकारे सुल्तान हिंद सरकारे गरीनवाज के आस्थाने पर, सैयद सालार के आस्थाने पर, सरकारे भक्त मशरत जहांगीर के आस्थाने पर, तो वहाँ पहुँचने के बाद में फातिहा ऐसे ही पढ़ लेंगे। वहाँ जा करके मार्केट करने लगते हैं, वहाँ जा करके बच्चों के खेलों में खरीदने लगते हैं और बीवी के फरमाइश पर अमल करने लगते हैं, इसमें मशगूल हो जाते हैं। और फिर जब वापस आते तो कहते मौलाना साहब मैं तो गया था सरकारे गरीब नवाज के आस्थाने पर, मैं तो गया था सैयद सालार के आस्थाने पर, मैं तो गया था मक्तबे पाक के यहाँ, लेकिन हमारा काम नहीं हुआ, 3000 खर्च भी हो गया और काम भी नहीं हुआ। आप हजरात से मैं पूछना चाहता हूँ, काम यूं ही नहीं होता है, बल्कि जब किसी अल्लाह वाले के आस्थाने पे जाओ तो वहां मार्केट करने की नियत से मत जाओ, बाजार करने की नियत से मत जाओ, वहां पर खरीदो फरोख्त की नियत करने से मत जाओ। क्या आपके लिए खरीदो फरोख्त करने के लिए कौरव चौकी बाजार काफी नहीं है? क्या आपके लिए खरीदो फरोख्त करने के लिए सादुल्ला नगर की मार्केट काफी नहीं है? क्या आपको खरीदो फरोख्त करने के लिए उर्फ जवार की मार्केटें काफी नहीं है? इन अल्लाह वालों के आस्थाने को आपने खरीदो फरोख्त की जगह बना ली है। याद रखो मुसलमानों, जब कभी किसी अल्लाह वाले के आस्थाने पे जाओ तो खरीदो फरोख्त की नियत से न जाओ, बल्कि सच्ची अकीदत और सच्चे नियत से वहां पर हाजिरी की नियत से जाओ। इंशाअल्लाह ताला उनकी नजरें करीब उठ जाएगी तो हाल यह होगा कि तुम्हारी दुनिया भी बन जाएगी और आखिरत भी बन जाएगी। बढ़िया गुरु शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मौलाना मुहम्मद बारिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम सलाम अलैका हबीब अल्लाह सलाम अलैका नबी अल्लाह। मुझे याद आ रहा कि अकीदत से हाजिरी कैसे दी जाती है। हजरत सुल्तान औरंगजेब आलम जी रहमतुल्लाह ताला अलैह पहुंचे सरकारे ख्वाजा गरीब नवाज के आस्थाने पर, गरीब नवाज के रोजे पर पहुंचे और सलाम किया, अस्सलाम अलैका या मुईनुद्दीन चिश्ती, सलाम पेश करते एक मरतबा सलाम पेश किया, मजार पाक से सलाम का जवाब नहीं आया। दूसरी मरतबा फिर सलाम किया, अस्सलाम अलैका या मुईनुद्दीन चिश्ती, फिर भी सलाम का जवाब नहीं आता है। हजरत सुल्तान औरंगजेब आलमगीर तीसरी मरतबा सलाम करते हैं, अस्सलाम अलैका या मुईनुद्दीन चिश्ती, इतने में रोजे ख्वाजा गरीब नवाज से सरकारे गरीब नवाज के आस्थाने से और आपके मजार पाक से सलाम का जवाब आता है। वालेकुम सलाम या हुज्जत अल इस्लाम, तुम पर सलामती हो हुज्जतुल इस्लाम। इतना सुनना था सरकारे औरंगजेब आलमगीर मोहब्बत में डूब करके, अकीदतों में डूब करके याद ख्वाजा में मस्त हो गए। मुसलमानों में आपसे पूछना चाहता हूँ, हजरत सरकारे ख्वाजा गरीब नवाज अपने मजार के अंदर, अपने रोजे के अंदर, कब्र के अंदर तशरीफ फरमा और पर्दा किए हुए एक लंबा जमाना गुजर गया, लेकिन जब सच्चे दिल से हजरत औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाह ताला अलैह ने सरकारे ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में सलाम पेश किया, हजरत सुल्तान औरंगजेब आलमगीर के सलाम का जवाब अपनी कब्र के अंदर से, अपने मजार के अंदर से किसने दिया? सरकारे ख्वाजा गरीब नवाज ने। अब इससे आप हजरात को क्या जहर मिला, इससे आप हजरात क्या समझे कि सरकारे ख्वाजा गरीब नवाज तो अपने मजार के अंदर है, पर्दा किए हुए जमाना गुजर चुका है, लेकिन फिर भी सलाम का जवाब दे रहे हैं। अब आप हजरात ये बताना कि इंतकाल के बाद में भी कब्र के अंदर से सलाम का जवाब देना ये मुर्दे का काम है कि जिंदे का काम है? ये मुर्दे का तरीका है कि जिंदे का तरीका है? बुलंद आवाज से सलाम का जवाब देना, अगर आपका शुऊर जिंदा है, अगर आपकी अक्ल बेदार है, अगर आपका दिमाग काम करता है, तो आप चीख करके बोलोगे इन किसानों बाजार के बाद भी अपनी कब्र के अंदर से बुलंद आवाज से सलाम का जवाब देना ये मुर्दे का काम नहीं है बल्कि जिंदे का काम है, जिंदे का काम है। इससे समझ में आया मेरे ख्वाजा गरीब नवाज
मेरे दोस्तों हम और आप कहीं अकीदा है कि अल्लाह वाले अपने अपने मजारों के अंदर जिंदा हैं। हम उनको जब पुकारते हैं तो हमारी आवाज़ को सुनते भी हैं और हमारी फरियाद रसी भी फरमाते हैं, हमारी जायज मुरादों को पूरी भी फरमाते हैं। अब हजरत सुल्तान औरंगजेब सरकार ख्वाजा गर्म नवाज की बारगाह में मोहब्बतों का तोहफा पेश करने लगे और मुरातबे में जा करके अपने सर को झुका करके जिक्र अज़कार में मस्त हो गए। इतने में सरकार ख्वाजा गर्म नवाज का दीदार हुआ। आलम खान में तो पूछा कि हुजूर मैंने आपकी बारगाह में दो दो मरतबा पहले सलाम पेश किया लेकिन आपने सलाम का जवाब नहीं दिया, लेकिन तीसरी मरतबा जब सलाम पेश किया तो आपने सलाम का जवाब दिया, वजह क्या है? तो सरकार ख्वाजा गर्म नवाज इशारत फरमाते हैं, असल में मामला यह है कि जब तुमने सलाम किया था पहली दूसरी मरतबा तो मैं खाने काबा हरमे मक्का में अपने सर को सजदे में रखे हुए था, अपने सर को सजदे में रखे हुए था, लेकिन जब तुमने तीसरी मरतबा सलाम किया तो मैंने उस वक्त सलाम नमाज से सलाम फेर दिया और सलाम फेरने के बाद में नमाज से तुम्हें बाहर हो गया तो मैंने तुम्हारे सलाम का जवाब दे दिया, तुम्हारे सलाम का जवाब दे दिया। इससे क्या समझ में आया? अल्लाह वालों के लिए कभी दूर का कुछ फर्क नहीं होता, चाहे आप यहाँ से सरकार करीम नवाज को पुकारो, चाहे अजमेर से पुकारो, वो आपके सुनते भी है और आप पर करम भी हो गया। इसलिए हम और आप रात इन अल्लाह वालों को कहीं से भी याद करें, ये अल्लाह वाले हम और आप रात की फरियाद को सुनते हैं और हमारी जायज मुरादों को पूरी करते हैं। पढ़िए तो शरीफ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بن علي صلى الله عليه وسلم وعلى اله وسلم سلام سلام عليك حبيب الله حضرات گرامی آج پوری آبادی والوں نے پورے گاؤں والوں نے مل جل کر کے سرکار خواجہ کریم نواز کے نام سے جشن کا اہتمام کیا، یہ پروگرام سجایا اور ابھی انشاءاللہ تعالی میرے بعد مشاعرہ کا ایک عظیم سلسلہ چالو ہوگا، کافی دیر تک چلے گا، حضرات سنو گے۔ آج ہم اور آپ حضرات کی جب محبتیں لوگ دیکھتے ہیں جن کا پائجامہ ضرورت سے زیادہ اونچا ہوتا ہے ان کو بڑی تکلیف ہوتی है, दिन ही दिन में जलते जलते जब किसी सादा लोग मुसलमान को पकड़ते हैं मोमिन को तो कहते हैं कि भाई एक बात बताओ, अरे आप इन लोग जश्न के चक्कर में क्यों पड़े हुए हो, बार बार जुलूस के चक्कर में क्यों पड़े हुए हो, अरे नमाज पढ़ना चाहिए, नमाज नमाजें हो अगर हमारे साथ, रोजे हो हमारे साथ, हज की दौलतें हो हमारे साथ, नेकियां हो हमारे साथ, तो इन जुलूस की क्या जरूरत है, जश्न खाता की नमाज की क्या जरूरत है, माजल्ला जश्न गौसुल बरा की क्या जरूरत है, इन अल्लाह वालों के साथ और दामन को पकड़ने की क्या जरूरत है। ये कह कह करके सादा लोग मुसलमानों को राह रात से हटाना चाहते हैं, लेकिन ऐ गौसो खाजा रजा के चाहने वालों, सुन्नी खुशा सीधा मुसलमानों, अगर आपसे कोई कहे कि नमाजें हो हमारे साथ, रोजे हो हमारे साथ, हज की दौलत हो हमारे साथ, नेकियां हो हमारे साथ, तो इन अल्लाह वालों के साथ की जरूरत नहीं है, तो उनसे कह देना कि हाथों को जरूरत नहीं होगी, लेकिन अल्लाह वालों के साथ की जरूरत हमें कल भी थी और आज भी है और इंशाअल्लाह ताला हमेशा तक रहेगी। कैसे आप जरा सुन लीजिए, शैतान जो इंसान का खुला हुआ दुश्मन है और ईमान पर आमाल पर हमला करता है तो किसके पास जाता है, जिसके पास कुछ होता है, जिसके पास कुछ सरमाया होता है, जिसके पास कुछ पूंजी होती है, जिसके पास कुछ दौलत होती है, उसी के पास शैतान पहुंचता है और इन वहाबियों के पास, इन 24 वालों के पास तो कुछ है ही नहीं, ना तो ईमान है, ना तो आमाल है, ना तो अकीदत है, तो शैतान उनके पास नहीं जाता क्योंकि वो समझता है कि ये तो हमारे भी बाप है, हमसे भी गए गुजरे हैं, इसलिए उनके पास जाने की जरूरत नहीं है। अब वो आता है किसके पास, एक सुन्नी मुसलमान के पास, जिसके पास ईमान की भी दौलत है, जिसके पास तक्वा की भी दौलत है, जिसके पास नेकियों की दौलत है। अब क्योंकि जब शैतान आता है सुन्नियों के पास, शैतान आता है अकीदत के पास, जाहिर सी बात है तो शैतान हमला करने के लिए हमारे पास आएगा, तो हमें उस हमले से अपने आप को बचाने के लिए, अपने ईमान को बचाने के लिए, अपनी अकीदत को बचाने के लिए, अपनी नेकियों को बचाने के लिए किसी न किसी के साथ की जरूरत है। मिसाल के तौर पर आप यूँ समझ लीजिए, आपके पास अगर 1,00,000 रुपये हो उनको लेकर के आपको बलराम उतर जाना हो और खतरा लगा हो कि अगर अकेले जाऊंगा तो कोई छीनने वाला छीन लेगा, तो आप अकेले नहीं जाओगे बल्कि किसी गरीबी को, दोस्त को और किसी मोतबर आदमी को पकड़ोगे और कहोगे जरा करम करके मेरे साथ चले चलो। आपके दोस्त ने कहा भाई क्या जरूरत है साथ में जाने की, तो आपने कहा असल में मैं यूं ही नहीं कह रहा हूँ बल्कि मेरे पास कुछ माल है, जिसकी हिफाजत के लिए तुम्हें साथ ले जा रहा हूँ। मुसलमानों मुझे
नहीं करते ताकि इबादत हो जाए, नेकियां इसलिए करते ताकि इबादत हो जाए, और सरकार खाजा करीम नवाज से मोहब्बत इसलिए करते हैं ताकि उन इबादतों की हिफाजत हो जाए, सरकार गौस नवाज से अकीदत इसलिए रखते हैं ताकि उन अमल की हिफाजत हो जाए शैतान से। अब अगर हमारे पास उन नेकियां हैं, अगर इसके तरफ कहीं शैतान ने अपना चंगुल बढ़ा दिया तो इधर भी अपना चंगुल बढ़ाएगा, उधर अकीदत होने के नाते शरीफ से गौसुल वला की लाठी उड़ जाएगी, और गौसुल वला की लाठी की मांग बड़ी सख्त है, इसके तर्जमानी आला हजरत फरमाते हैं अलामा कहर है, एक खौफ को भी खा दे रहा मर के भी चैन से धोखा नहीं। इसलिए दोस्तों हम और आप हजरात इबादत भी करते हैं, तस्बीह और तहरीर भी करते हैं, तक़वा तहारत भी अख्तियार करते हैं, और अल्लाह वालों से मोहब्बत भी करते हैं, जिसकी वजह से हमारी दुनिया भी अच्छी होती है और इंशाअल्लाह ताला हमारी आखिरत भी अच्छी होगी। पढ़िए दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हबीबल्लाह। लेकिन एक बात मैं आप से बड़ी जिम्मेदारी के साथ और बड़ी गारंटी के साथ बात करना चाहता हूँ कि अल्लाह वालों के नाम से उर्स करो अच्छी बात है, अल्लाह वालों के नाम से जश्न मनाओ बड़ी अच्छी बात है, अल्लाह वालों के नाम से खूब ज़्यादा से ज़्यादा नज़्मियात फातिहा वगैरह का इस्तेमाल करो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन इससे ज़्यादा ज़रूरी यह है कि अल्लाह वालों के मिशन पर अमल करो, अल्लाह वालों के बताए हुए तौर तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारो। लेकिन आज आलमिया ये है कि हम साल में जलसे तो मुनक़िद कर लेते हैं, उसकी तकरीब तो मुनक़िद कर लेते हैं, हम फातिहा पर खूब दिला लेते हैं, लेकिन जो अल्लाह वालों का मिशन है नमाज पढ़ना उसके करीब कम लोग जाते हैं, जो अल्लाह वालों का मिशन है कुरान शरीफ की तिलावत करना उसके करीब कम लोग जाते हैं, जो अल्लाह वालों का मिशन है साहिब हैसियत होने की सूरत में माल की ज़कात देना, वो रमज़ान शरीफ का जब महीना आता है तो कितने ऐसे लोग हैं जो मजबूरन ज़कात देते हैं और इस ताक में लगे रहते कि वलमा हमारे पास ना आते तो अच्छा था, वो डेरे रहते हैं और कहीं रमज़ान में किसी शेर के पास कोई आलिम दीन पहुँच गए, अगर हजरत अल्लामा गुलाम दोस्त साहब पहुँच गए या कोई और आलिम दीन पहुँच गए और मुलाकात करने का इरादा है, लेकिन ये देखने वाले रमज़ान शरीफ में ये समझते हैं कि लग रहा चंदे का चंदा करने के लिए आ गए और मान लेने के लिए आ गए। याद रखो तुम आज वलमों को देख करके क्यों भागते हो, अपने वलमों की ज़कात नहीं देना चाहते, कल क़यामत के दिन उन्हीं मालों को सांप बनाया जाएगा, उन्हीं मालों को पिच्छू बनाया जाएगा और उन मालों के जरिए से तुम्हें अज़ाब दिया जाएगा। इसलिए मुसलमानों यह वलमा का एहसान है कि तुमको मसला भी बताते हैं और तुम्हारे पास पहुँच करके तुम्हारे माल ज़कात को वसूल करके दीन से मोहब्बत करो और उनसे दुख और इनाद न रखो, वरना दुनिया भी तबाह हो जाएगी और आखिरत भी तबाह हो जाएगी। मैं अर्ज कर रहा था कि अल्लाह वालों के मिशन पर जिंदगी की जरूरत है, मुझे याद आ रहा था सरकार ख्वाजा करीम नवाज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान, आप खुद बयान फरमाते हैं सरकार ख्वाजा करीम नवाज़ कि मैंने सरकार जुनैद बगदादी की किताब जिसका नाम कुंदा है उसके अंदर लिखा हुआ देखा, कौन कहते हैं जिनकी याद में हम और आप हज़रात इकट्ठा हैं, वो फरमाते हैं कि मैंने देखा जुनैद बगदादी की किताब में लिखा हुआ कि एक मरतबा मेरे सरकार ने इबलीस को देखा, किसको, इबलीस को, इबलीस के शैतानों का सरगना है उसको देखा, तो मेरे सरकार ने क्या महसूस किया, इबलीस बड़ा मजमूम है, इबलीस बड़ा परेशान हाल है, तो मेरे सरकार ने इबलीस से पूछा इबलीस क्या बात है, तू आज मजमूम को नजर आता है, आज परेशान को नजर आता है, हालांकि लोगों को गुनाह में मुलविस करके जो छट्ठे करता है हंसी करता है आज मजमूम क्यों है, तो इबलीस कहता है या रसूल अल्लाह मेरे परेशान होने की आपकी उम्मत के चार आवाज हैं, मेरे गमगीन होने की वजह आपकी उम्मत के चार अफाल हैं, इसकी वजह से मैं गमगीन हूँ। अब मैं आपसे बड़े संजीदगी के साथ पूछना चाहता हूँ हम और आप हज़रात का क्या तरीका होना चाहिए, इबलीस को खुश करना चाहिए इबलीस को नाराज़ करना चाहिए, आप हज़रात बताइए नाराज़ करना चाहिए कि खुश करना चाहिए, नाराज करना चाहिए। अब आप हजरात ये नुक्ता जहन में रख लो, जितना ही ज्यादा इबलीस को हम और आप हजरात नाराज कर ले जाएंगे उतनी ही ज्यादा हम और आप हजरात को कामयाबियां मिलेंगी, और जितना ही कुछ करेंगे
उतना ही हमारा हजरात को जहन्नम की आग में जलना पड़ेगा, जहन्नम के करीब होना पड़ेगा। इसलिए जहां तक हो सके इबलीस को खुद नाराज करो। मेरे सरकार को तो मालूम है किस वजह से इबलीस नाराज है, लेकिन मेरे सरकार इतना गमगीन है तो मेरे सरकार लेकिन उसकी जुबान से कहवाना चाहते पूछते हैं, इबलीस एक बार बता जिसकी वजह से तू गमगीन है वो वजह क्या है? मेरी उम्मत के आमाल कौन से आमाल है जिनकी वजह से मेरे तकलीफ पहुँचती है? तो आप हजरात अपने कानों को खोल करके सुनने की कोशिश करेंगे कि किसी और ने नहीं बयान किया है, खाजा ने बयान किया है, सुल्तानुल हिंद ने बयान किया है, गरीब नवाज ने बयान किया है, जुनैद बगदादी के हवाले से वो बयान करते हैं कि जब सरकार ने पूछा इबलीस मेरी उम्मत की उलमा कौन कौन है जिसकी वजह से तुझे काफी दम होता है, इबलीस कहता है या रसूलल्लाह जब आपकी उम्मत के लोग जिन लोगों में सिर्फ अजान देने वाले हैं, मुअज्जिन लोग हैं, जिन नमाज के वक्तों पर अजान की आवाज बुलंद करते हैं और अल्लाह अकबर के सलाए बुलंद करते हैं, और जब अजान होने लगती है तो लोग अजान की आवाज को सुन करके हम तनखोश होकर के मुकम्मल तवज्जो के साथ अजान की आवाज को सुनते भी हैं और अजान के कलिमात को दोहराते भी हैं। मिसाल के तौर पर मुअज्जिन ने कहा अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, हमने और आपने सुन लिया और सुन करके फिर इन्हीं कलिमात को दोहरा लिया और अल्लाह अकबर कह लिया। जब मुअज्जिन ने कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह तो हमने सुन लिया और सुन करके इन्हीं कलिमात को दोहरा लिया, यानी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कह लिया। मुअज्जिन ने कहा अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, हमने सुन लिया और सुन करके इन्हीं कलिमात को दोहरा लिया, करने की पूरी अजान को हमने सुना और सुन करके इसके कलिमात को दोहराया। तो इबलीस कहता है या रसूलल्लाह जो बंदा ऐसा करता है वो अल्लाह तबारक व तआला उन अजान देने वाले को भी बख्श देता है और अजान के कलिमात को सुन करके उसका जवाब देने वाले को भी मग़फ़िरत फरमा करके मौला उसको जन्नत में जगह दे। मुसलमानों जरा सोचो अभी हम क्या कुदरत ने सिर्फ अजान सुना और अजान सुन करके उसके कलिमात को दोहराया, उसने जवाब दिया तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मगफिरत और बख्शिश का मुद्दा हम औरा हजरात को सुनाया जाने लगा। हम औरा हजरात के लिए जन्नत की खुशखबरी सुनाई थी सुनाई जाने लगी। काश हम औरा हजरात उन कलिमात अजान को सुन करके हैया अल फलाह हैया अल फलाह के सलाम को सुन करके मस्जिद में पहुँच करके पंच वक्त नमाज पढ़ लिए होते तो हम औरा हजरात को कितनी कामयाबी कितनी कामरानी मिल गई होती। अभी नीत अर्ज करता है एक दूसरी वजह जिसकी वजह से उसे काफी तकलीफ होती है, या रसूल अल्लाह आपकी उम्मत के लोगों में से जो बंदा नमाज फज्र पढ़ने के बाद में और जब तक सूरज नहीं निकलता अल्लाह का जिक्र करता है, तस्बीह तहलील करता है, नबी पाक को दुरूद व सलाम पढ़ता है और उसके बाद में जब सूरज बुलंद हो जाता है यानी सूरज निकलने के 20 मिनट बाद वो नमाज इशराक पढ़ लेता है तो अल्लाह ताला उस पर इतना करम फरमाता है कि उस पढ़ने वाले को और नमाज फज्र अदा करने वाले को नमाज फज्र के बाद में सूरज के निकलने का जिक्र अस्कार करने वाले को अल्लाह ताला की बंदगी करने वाले को मौला ताला तो बख्श ही देता है, उसकी मगफरत तो फरमा ही देता है, लेकिन उसके घर वालों में से उसके चाहने मानने वालों में से उसके दोस्त अहबाब में से अल्लाह तबारक व तआला उस नमाजी के सदके में 2,000-3,000 नहीं बल्कि 70,000 लोगों की मगफरत फरमा देता है, 70,000 लोगों की बख्शिश फरमा देता है। मुसलमानों अंदाजा करो अगर किसी एक बंदे ने सच्चे दिल से और सच्ची नीयत से नमाजों की पाबंदी करना शुरू कर दी तो अल्लाह ताला ने उसे भी कामयाबी अता फरमा दी और उसके सदके में उसके चाहने वालों को कामयाबी अता फरमा दी। लेकिन आप अफसोस की बात है, ये हम औरा हजरात तब करेंगे जब रात में टाइम से सोएंगे और उसके बाद में सुबह नमाज फज्र से पहले उठेंगे तब हम औरा हजरात ये कर पाएंगे। लेकिन आज हमारे नौजवानों का हाल ये है, हमारे माशरे और समाज के लोगों का हाल ये है कि रात में 12-1 बजे तक मोबाइल देखते रहते हैं, वो भी मोबाइल पर कोई अच्छी चीज़ कम देखते हैं, अल्लाह उसके रसूल का जिक्र कम सुनते और देखते हैं। हाल ये होता कोई फिल्म देख रहा है, कोई चुटकुल्ले देख रहा है, कोई कुछ देख रहा है, गर्ज की इस तरीके से लोग देख देख करके अपने रात के लम्हात को गुजरते हैं। मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ आज वो लोग जो रात में फिल्म देखते देखते सो जाते हैं, नंगी तस्वीरें देखते देखते सो जाते हैं, गाने सुनते सुनते सो जाते हैं, आप आपको पता है कि मौत का कोई भरोसा नहीं, कब मौत का फिरिश्ता आ जाए, कब हमारी और आपकी जिंदगी खत्म हो जाए, इसका कोई भरोसा नहीं है। अब अगर वही फिल्म देखते देखते गाना सुनते सुनते कोई दुनिया से चला गया तो आप रात फैसला करें ऐसे लोगों का अवलम ठिकाना जन्नत होगा कि जहन्नम। आप रात को खूब मालूम है
अपने दोस्त को, हम और आप हजरात को अपने वक्त की अहमियत को कीमत समझ करके अपने लम्हात को अल्लाह ताला की बंदगी में गुजारना चाहिए। तो आप हजरात नमाज फजर कब पढ़ पाओगे? जब रात में टाइम से सोओगे और उसके बाद में नमाज फजर से पहले उठोगे तब आप नमाज पढ़ पाओगे। वरना होता ही 2 बजे तक लोग फिल्म देखते रहते हैं, अब उसके बाद में सोते हैं तो उनकी आँख 8 बजे, उनकी आँख 5 बजे नहीं खुलती है। कितने लोगों की आँख 8 बजे खुलती है, कितने लोगों की आँख 9 बजे खुलती है। अब आप हजरात सोचेंगे जब ऐसे वक्त में आँख खुलेगी तो आपकी नमाज कहाँ होगी? आप अदा पढ़ोगे कि कज़ा? अरे कज़ा तो छोड़ दो, अदा तो छोड़ दो, कज़ा भी पढ़ने की तौफीक नहीं होती। इसलिए मुसलमानों में आप गर्व करना चाहता हूँ, हम और आप अल्लाह मुसलमान के समय पैदा हुए, अल्लाह वालों के नाम लेवा है कि अल्लाह वालों ने जो अपना शेर बनाया था वो आज बने बेदार होना नहीं बल्कि नमाज फजर से पहले बेदार होना। इसलिए अल्लाह वालों के मिशन पर अमल करते हुए अब आज बने बेदार ना हो बल्कि नमाज फजर पढ़ने के लिए उठ जाए और नमाज फजर पढ़ने के बाद कुरान की तिलावत में लग जाए। इंशाअल्लाह ताला हमारी दुनिया भी बन जाएगी। और मैं आपके साथ बताना चाहूँ, सरकार ख्वाजा करीम नवाज बयान फरमाते हैं कि सरकार इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला अलैह ने अपने किसी किताब के अंदर एक कफन चोर का वाकया लिखा कि कफन चोर जो था बड़ा मक्कार था और उसका मामूल और तरीका ये था कि मुर्दों के किसी से कफन चुराया करता था। उसके चुराने का सिस्टम आप उतना सुनेंगे क्या था? जब किसी का इंतकाल होता तो वो उसके जनाजे में शामिल होता, मिट्टी देने के लिए भी जाता, कब्रिस्तान भी पहुंचता, सारी चीज़ों में शामिल रहता। अब उसका इरादा यह था कि हम पहुँचेंगे कब्रिस्तान तो कब्र को कायदे से देख लेंगे ताकि रात में दिक्कत ना हो। जब लोग दफन करके मिट्टी दे करके वापस आ जाते तो हाल ये होता कि वो बंदा रात में फावला उठा करके कुदाल लेकर के कब्रिस्तान अकेले पहुँचता और पहुँचने के बाद में कब्र से मिट्टी को हटाता, तख्ते को हटाता और मैयत के जिस्म से कफन खींच करके बाहर निकाल लेता और फिर तख्ता लगा करके मिट्टी दे करके वापस आ जाता। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कितना बड़ा जली रहा होगा बंदा, कितना बड़ा मजबूत दिल गुर्दे वाला रहा होगा रात के सन्नाटे में कब्रिस्तान जाना और सिर्फ जाना ही नहीं बल्कि कब्र खोद करके मैयत के जिस्म से कफन निकालना। ये मामूली काम नहीं था बल्कि ये बहुत अहम काम था। ये वही कर सकता है जिसका जो बहुत बड़ा जली हो, जो बड़ा हिम्मत वाला हो। आपसे मैं पूछना चाहता हूँ अगर आपसे कोई बंदा कहे कि मुझसे 5,000 रुपया ले लो और अकेले 12 बजे के बाद में कब्रिस्तान जो आबादी के बाहर वहाँ चले जाओ और आधा घंटा वहाँ बैठ करके वापस आ जाओ तो आप कहोगे कि मौलाना साहब आप 5,000 की बात करते हो, 50,000 भी दोगे तो हमारी हिम्मत नहीं पड़ेगी क्योंकि अकेले जाने में न जाने क्या क्या होगा, हो सकता है हालत खराब हो जाए। कितने ऐसे लोगों का हाल यह है कि वो जब इन कब्रिस्तानों का नाम सुनते हैं तो उनकी हालत खराब हो जाती है। अब मैयत के जिस्म से कफन निकालना है तो बहुत दूर की बात है। अब उस बंदे ने मैयत के जिस्म से जो कफन निकाला था तो 1-2 दिन तक सिर्फ नहीं निकाला था, 10-20 दिन तक नहीं निकाला था, मुसलसल 40 साल तक मुर्दों के जिस्म से कफन को निकालता रहा, 40 साल तक कफन छुड़ाता रहा। मुसलमानों में आपसे पूछना चाहता हूँ वो बंदा जिसने 40 साल तक मुर्दों के जिस्म से कफन छुड़ाया हो वो मामूली गुनहगार नहीं रहा होगा बल्कि बड़ा ही मुजरिम और निकम्मा रहा होगा। 40 साल तक कफन चुराने के बाद जब उसका इंतकाल हुआ, दुनिया से गया, लोगों ने उसे भी गुस्ल दिया, कफन पहनाया, जनाजा पढ़ा, कब्र के हवाले किया कि ईमान वाले था, ईमान की हालत की दुनिया से गया था। जब मिट्टी देकर के लोग वापस आए तो किसी अल्लाह वाले ने उसी कफन चोर को क्या देखा? ये जमाने का मुजरिम और निकम्मा जन्नत में जन्नती लिबास पहन करके और जन्नती ताज अपने सर पर सजा करके टहल रहा है, जन्नत की नेमतों से मालामाल हो रहा है। अल्लाह वाले ने जब उस बंदे को देखा तो हैरत में डूब करके सवाल किया कि ए बंदे तेरे आमाल तो ऐसे ना थे, तेरे किरदार तो ऐसे ना थे कि तू जन्नत में जाता, तू तो बड़ा ही गुनहगार सियाकार मुजरिम निकम्मा था, आखिर जन्नत में कैसे पहुंचा? वो बंदा कहने लगा कि अल्लाह वाले ये बात सही है कि मैं बहुत बड़ा मुजरिम था, बहुत बड़ा निकम्मा था, मेरे आमाल जन्नत में जाने के लायक नहीं थे, लेकिन जहां पर मेरे अंदर ये सारी बुराइयां पाई जाती थी वहीं पर मेरे अंदर एक अच्छा अमल भी पाया जाता था। पढ़िए दुरूद शरीफ, अल्लाहुम्म सल्ली अला सैयदना मौलाना मुहम्मद बाय मुसल्लिम, सलातु सलाम अलैका या रसूलुल्लाह, सलातु सलाम अलैका हबीबुल्लाह, सलातु सलाम अलैका नबीउल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। उस बंदे ने क्या कहा अल्लाह वाले से? ये अल्लाह वाले ठीक है मैं कफन चुराया करता था, मेरे आमाल सही नहीं थे, मेरे किरदार सही नहीं थे, लेकिन जहां मेरे अंदर ये सारे जराइम थे वहीं पर मेरे अंदर एक अच्छाई भी पाई जाती थी, एक नेकी भी पाई जाती थी, एक अमले खैर भी पाया जाता था। अब कहा अल्लाह वाले ने कौन सा अमले खैर?
वो बंदा कहता है कि ए अल्लाह वाले, असल में मेरे अंदर अमले खैर ये था कि मैं नमाजों का पाबंद था और रोज आना नमाज फजर पढ़ने के बाद में जब तक सूरज नहीं निकलता मैं अल्लाह का जिक्र करता, तस्बीह और तहलील करता, और जब सूरज बुलंद हो जाता 20 मिनट के बाद में मैं नमाज इशराक पढ़ा।